मौसम चेंज होने पर वायरल इन्फेक्शन होता है जिसमें गला खराब होता है, जुकाम होता है। ऐसे में नॉर्मल फिजिशियन हमें एंटीबायोटिक दे देता है, लेकिन सही बात तो ये है कि जुकाम खांसी होने पर ये सेल्फ हीलिंग प्रोसेस है। ये 3-4 दिन में अपने आप ठीक हो जाता है। वहीं वायरल इन्फेक्शन में एंटीबायोटिक का कोई रोल ही नहीं होता, ये सेल्फ हीलिंग होते हैं। लेकिन अगर बुखार हो तो आप डॉक्टर से मेडिसिन ले सकते हैं। भाई मेरे कहने का मतलब ये है कि खुद को मेडिसिन से जितना हो दूर रखें।